बदलते मौसम में खांसी का होना एक आम परेशानी है। जो लोग कहते हैं कि उनका खांसते खांसते बुरा हाल हो जाता है, खांसते खांसते सीने में दर्द तक हो जाता है, उन लोगों के लिए हम एक देसी दवाई बताने के लिए जा रहे हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले एक अदरक का टुकड़ा लेना है, उसे भूनकर छिलका उतार लें, उसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दें, उसके बाद उसे चबाकर उसका रस चूस लें। आप देखेंगे सिर्फ 15 मिनट में ही आपकी खांसी छूमंतर हो जाएगी। ऐसी ही किसी दवाई को मंगाने के लिए आप चाहे तो घर पे बना सकते हैं हमारे बताए हुए नुस्खों के द्वारा, या फिर आप हमसे दवाखाना फ़ोन करके मंगा सकते हैं। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को फॉलो करें। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।